हेलो दोस्तों, नमस्कार। पुनः मैं एक नई जड़ी के साथ प्रस्तुत हुआ हूँ आप लोगों के समक्ष। इसको बोलते हैं थूहर, तिधारा और सेहुण आदि नामों से जानते हैं। थोड़ा ठीक से पूरे पौधे को दिखाइए। थूहर प्रकृति से रेचक, तीखा और भारी होता है। यह दर्द, पेट फूलने वाली, कफ, पेट का रोग, मानसिक बीमारी, प्रमेह या डायबिटीज, कुष्ठ, बवासीर, सूजन, मोटापा, पथरी, पांडु या पीलिया, व्रण या अल्सर, ज्वर या बुखार, प्लीहा, विष और दूसरी विष को नष्ट करने के इलाज के काम में आता है। यह पौधा छोटी झाड़ियों तथा मैदानी भागों में थूहर दूधी के अपने आप उत्पन्न हुए झाड़ी नुमा पौधे में पाए जाते हैं। दूधी का एक प्रकार होता है जिसमें सफेद दूधी कहते हैं। रंगों की दृष्टि से छोटी दूधी भी सफेद दूधी तथा लाल दो प्रकार की होती है। थूहर तीखा, मलावरोधक, गर्म, भारी, रुक्ष, बातकारक, स्वादिष्ट, वीर्यवर्धक, मल व कीड़ों को खत्म करने वाला होता है। छोटी दूधी का चूर्ण खाने से बच्चों के पेट के कीड़े मर जाते हैं। वीर्य के रोग में दूधी के दूध में मिश्री मिलाकर दूध के साथ खाने से वीर्य रोग दूर होता है। खाज, खुजली, छोटी दूधी के रस को खाज के स्थान पर लगाने से आराम होता है। थूहर के पंचांग के रस तथा कनेर के पत्ते के रस मिलाकर सिर के गंजे स्थान पर लगाने से बाल का सफेद होना बंद हो जाता है और गंजापन दूर हो जाता है। जिन बच्चों में हकलापन की बीमारी है, तोतलापन है, वो 2 ग्राम थूहर का दूध थूहर के जड़ को पान में रखकर चूसने से हकलेपन के रोग में लाभ मिलता है। जिन महिलाओं को स्तन में दूध आना बंद हो जाए, इसका दूध आधा ग्राम लें। 10 से 20 मिली की मात्रा में सुबह शाम पिलाने से स्त्री के स्तनों में दूध की वृद्धि होने लगती है। दूधी के पंचांग, फल, फूल, मूल, जड़, तना का रस निकालकर 10 से 20 मिली को लेकर पंचांग के बारीक चूर्ण को लगभग 1 ग्राम या चौथा भाग लेकर लगभग आधा ग्राम की मात्रा में पीने से स्त्री के स्तनों में दूध की वृद्धि होती है। ये दम्मा रोग की प्रसिद्ध दवा है। 15 से 20 मिली दूधी के पंचांग के काढ़े को 1 चम्मच शहद के साथ मिलाकर पीने से दम्मा रोग ठीक हो जाता है। जिन बच्चों को बार बार दस्त होता है, 2 ग्राम दूधी के पत्तों का चूर्ण बीजों को फांकी देने से बच्चों के अतिसार दस्त में लाभ होता है तथा पेट के कीड़े मर जाते हैं। जलोदर रोग की दवा है दूधी। पेट में पानी भर जाना, रोगी को पानी की जगह दूधी के पंचांग का रस पिलाने से बहुत लाभ मिलता है। जिनको श्वेत प्रदर है, जिसको लिकोरिया बोलते हैं, 2 ग्राम दूधी की जड़ को पीसकर और छानकर दिन में 3 बार स्त्री को पिलाने से श्वेत प्रदर और रक्त प्रदर, दोनों तरह का प्रदर रोग नष्ट हो जाता है। और ये इसका मैं एक अनुभूत नुस्खा बता दे रहा हूँ। ये देखिए, दूधी बोलते हैं इसको, तो इसमें से दूध बहुत जोरदार निकलता है। ये देखिए, ये दूध, इसी दूध को का आयुर्वेद में महत्व है। देखिए, जहां से तोड़िए वहां से दूध ही दूध निकलेगा। देखिए, या आप इसके पत्तों को आग में हल्का गर्म कर दीजिए, बिल्कुल नरम और मुलायम हो जाएगा। फिर इसको ऐसे निचोड़ दीजिए, इसका रस, और 1 चम्मच माने 5 से 10 ml रस अगर किसी को जिसको खांसी हो, दम्मा हो, उसको पिला दें तो ये खांसी को 2 से 3 खुराक में ही ये खांसी को ठीक कर देता है। फेफड़े में जमे हुए कफ को बाहर निकाल देता है।